अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अरसलान यूसुफ और आप देख रहे हैं टेक्निकल किंग यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने नाम की रिंगटोन डाउनलोड कैसे कर सकते हैं, वो भी फ्री में, वो भी अपने मोबाइल से। तो दोस्तों मैं ये वीडियो अपने दोस्त के कहने पर बना रहा हूँ। उसने मेरी वीडियो के नीचे कमेंट में मुझे कहा था कि भाई मुझे बताएं कि कैसे डाउनलोड कर सकते हैं अपने नाम की रिंगटोन। तो इसलिए मैंने सोचा कि चलो इस पर भी एक वीडियो बना दूं। तो सबसे पहले अपना ब्राउज़र ओपन करने के बाद आप गूगल ओपन करें। ओपन करने के बाद आप जहां पर लिखें FDRM स्पेस अरसलान। आप अपना नाम सर्च कर सकते हैं। मेरा नाम अरसलान है इसलिए मैं अरसलान रिसर्च कर रहा हूँ। रिसर्च करने के बाद आप जो आपको पसंद आए वो रिंगटोन डाउनलोड कर लें। मैं दूसरी पर क्लिक करता हूँ। ऊपर करने के बाद जहाँ नीचे आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा, ये देखें, इस पर क्लिक किया, ये डाउनलोडिंग शुरू हो गई है। जहाँ पर और लिखा हुआ है रिक्वेस्ट रिंगटोन, आप जहाँ पर क्लिक करके इनकी फेसबुक पेज पर इनको मैसेज कर सकते हैं तो वो आपके नाम की रिंगटोन बना देंगे। ये मेरी रिंगटोन डाउनलोड हो गई है। Muhammad Arsalan, please pick up the phone. Muhammad Arsalan, please pick up the phone. Muhammad Arsalan, please pick up the phone. Muhammad तो दोस्तों मेरी वीडियो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करिए। थैंक फॉर वॉचिंग।